तो आपके भी KTM एडवेंचर 250 या 390 के हेडलाइट से ऐसा रैटलिंग साउंड आ रहा है जो कि काफ़ी ज़्यादा इरिटेटिंग है, तो आप इसे घर बैठे ही रिपेयर कर सकते हो। सबसे पहले एक एलन की मदद से वाइज़र को निकाल लो। बाद में आपको दोनों साइड की ये स्क्रू निकाल के दोनों साइड की जो ब्लैक कलर के फ्लैप्स है वो निकालने पड़ेंगे। इसके लिए आपको लंबा वाला एलन की लगेगा, जो टूल किट में है वो आप यूज़ नहीं कर पाओगे। स्क्रू निकालने के बाद आप कुछ इस तरह से इसे निकाल सकते हो। सेम आपको दूसरी साइड भी करना है। तो रैटलिंग साउंड बंद करने के लिए हमें इसमें कुछ तो भी पैकिंग लगाना पड़ेगा। यहाँ पे मैं एक रबर स्ट्रिप का यूज़ कर रहा हूँ, जिसको मैंने कट करके फेविक्विक से यहाँ पे चिपका लिया है। तो जो वाइज़र का नीचे वाला पार्ट है आप वहाँ पे उसे चिपका सकते हो। यहाँ पे आप कुछ भी डबल टेप या जो भी आपको लगे जिससे पैकिंग आ जाएगा वो आप यूज़ कर। सेम चीज़ आपको दूसरे साइड भी करनी है और वापस से सब फिटिंग कर देना है। आपका रैटलिंग साउंड बंद हो जाएगा।